वेलकम गाइस। आ गया हूँ फिर से इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर। तो मैं हूँ कादर खान और आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल के बाइक इंजीनियरिंग। ये देख सकते हो पल्सर 150 ये भी S3 मॉडल है। और इसमें हो क्या रहा है, जब भी बाइक चलाते टाइम जब भी थ्रोटल लेते हैं तो कर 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 करके साउंड आने लगते हैं बाइक से। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कस्टमर हमारे पास लेके आया बाइक। तो मैंने इसका ये देख सकता हूँ ऑयल को मैंने खोल लिया हूँ। तो कर कर करके साउंड आने के कारण क्या है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो ये देख सकते हो मैं इसका चेन स्पॉकेट का हाल देख सकते हो कितना खराब हो चुका है। इसका और इसका भी देखो, ये छोटा वाला ग्रेरी है और ये बड़ा ग्रेरी। तो इसमें इन दोनों के खराब होने की वजह से इससे साउंड आने लगता है बाइक में। तो पहले इसको खोल लेता हूँ। तो ये देख सकते हो इसका इसका हालत देख सकते हो, ये कितना कट चुका है। ये देख सकते हो सेंस पॉकेट सेट चेंज करने पर क्या क्या मिलता है। ये चेन, ये छोटा गरारी पॉकेट और ये बड़ा पॉकेट, तो ये सारा कुछ मिलेगा। और व्यवस्थित ये देख सकते हो कितना कचरा पड़ा हुआ है। तो इन सारे को क्लीन करने के बाद आप लोगों को दिखाऊंगा फिटिंग करते टाइम कैसे कैसे फिटिंग करता हूँ। तो व्यवस्थित ये देख सकते हो ये जो जगह है इस सारा कुछ मैंने क्लीन कर लिया हूँ। और ये जो इस पॉकेट बैठेगा इसमें इसको भी पूरा अच्छे से क्लीन कर लिया हूँ। तो साफ सफाई पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। इस पे हम डालने वाला हूँ, ये देख सकते हो रोलन कंपनी का इस पॉकेट कस्टमर ने खुद परचेस करके लेके आया। और इसका कीमत देखो 1112 रुपया है। तो कस्टमर ने खुद लेके आया इसको। तो अभी हम इसको इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो इसको पहले खोल लेता हूँ। ये है इसका चेन और ये बड़ा वाला स्पॉकेट, ये देख सकते हो रोलन कंपनी भी अच्छा है। देख सकते हो फिनिशिंग भी कितना जबरदस्त गया है। और इस पे देख सकते हो चेन है और जो गियर स्पॉकेट में लगता है छोटा वाला गरारी, तो ये इंस्टॉल है इसके साथ। तो ये आप देख सकते हो ये है इसका चेन और इस पे ये छोटा वाला गरारी है। और जो पुराना वाला दिखाया था वो कितना खींच चुका था, इसकी वजह से वो साउंड आने लगा। तो इसको हम इंस्टॉल कर देता हूँ। तो ये जो छोटा वाला गरारी है इस पॉकेट से पे लगता है। इस पॉकेट से ये जो है इसको लगाने से पहले थोड़ा हम इस पे ग्रीस डाल देता हूँ। अगर आवाज़ आएगा यहाँ से तो आवाज़ और नहीं आएगा, तो इस पर हम इसीलिए ग्रीस लगा दे दिया। और अभी जो गियर स्पॉकेट है इसको लगा देता हूँ। ये अंदर जा चुका है। और अभी इसके ऊपर एक लग दिया हुआ रहता है, ये देख सकते हो ये वाला, इसको लगा देना है। नहीं तो इसको नहीं लगाओगे तो क्या होगा, यहाँ से ये जो स्पॉकेट है ये निकल आएगा। और इसमें दो 8 mm के दो नट होगा, यहाँ और यहाँ लगेगा। ये देख सकते हो ये दोनों हैं वो वाला नट, इस पे और इस पे लगेगा। और अभी हम इन दोनों नट को फुल टाइट कर दे दूंगा। तो ये दोनों नट फुल टाइट हो गया। और अभी इसके ऊपर थोड़ा सा हल्का हल्का ग्रीस डाल देता हूँ। और अभी ये जो बड़ा वाला स्पॉकेट है तो इसको हम अभी फिटिंग करने वाला हूँ। तो इस पॉकेट को अभी लगाने वाला हूँ।
तो कौन से साइड पे लगाना चाहिए स्पॉकेट वही मैं बताने वाला हूँ। ये देख सकते हो एक साइड प्लेन है, एक भी लिखा हुआ नहीं है, और एक साइड ये देख सकते हो लिखा हुआ है। जो जिस साइड लिखा हुआ रहेगा उसी साइड ऊपर के साइड रहना चाहिए। तो ऊपर ये सेट जो लिखा है वो मैंने ऊपर के सेट रखा और डाल दिया। और अभी इन चारों नाटों के ऊपर ये जो दो पत्ती दिख रहे हो लॉक, ये दोनों नाट को लॉक करके रखा है, तो इसको हम लगा देते हैं। इसको लगा देते हैं। तो ये लग चुका है दोनों। और अभी इसके ऊपर जो 13 नंबर पे बोर्ड है उसके ऊपर नाट चढ़ा देता हूँ। हाँ हाँ दाम तो अभी इन चारों नाटों को फुल टाइट कर दिया मैंने। और अभी इसके जो लॉक है, ये जो पत्ती दिख रहे हैं, इसको थोड़ा हल्का से ऊपर उठाकर इसको लॉक कर दूंगा। लॉक करना होगा, ये देखो लॉक कर दिया। इसको ना जो ना जो चारों लोग को लगा देना चाहिए। अभी हम इसको व्हील को फिटिंग करता हूँ और उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ कि ये जो प्रॉब्लम था खर्चा करना वो सॉल्व हुआ कि नहीं, चेक करके भी दिखाऊंगा।